मस्त बनाओ, मस्त खाओ किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ लेमन टी की रेसिपी, जिसे अगर आप पिएँगे सर्दी-खाँसी में, तो आपकी सर्दी-खाँसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और जो वीकनेस आती है ना में सर्दी-खाँसी में, वो भी नहीं आएगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक दालचीनी का टुकड़ा और एक लौंग लिए हैं। लौंग बहुत गर्म होती है, इसलिए एक ही इनफ है और 8 से 10 काली मिर्च के दाने लिए हैं। छोटा-सा टुकड़ा सौंठ का लिया है, अगर आपके पास टुकड़ा ना हो तो आप पाउडर भी ले सकते हैं, बिल्कुल थोड़ा-सा। आधी चम्मच अजवाइन ली है। अब इसे हम थोड़ा कूट लेंगे। अगर हो सके तो इसमें थोड़ी मुलेठी भी ऐड करें, वो भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। अब ये कूट चुका है। अब एक बर्तन में 1 ग्लास पानी लेंगे। 3 से 4 तुलसी के पत्ते डाल देंगे और जो हमने कूटा था दालचीनी वगैरह का पाउडर वो उसे डाल देंगे इसमें। अब इसे हम बॉयल करेंगे। हम इसे जैसे हमने 1 ग्लास बॉयल करने के टाइम पे चढ़ाया था, हमें आधा ग्लास करना है उसको। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इवन इनफैक्ट जब मुझे सर्दी-खाँसी होती है तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो मैं इसी का यूज़ करती हूँ। अब बस ये बॉयल होते-होते आधा हो गया है। अब इसमें हम गुड़, चीनी या मिश्री कुछ भी मिक्स कर सकते हैं, बतासे भी मिक्स कर सकते हैं, स्वाद अनुसार। आप देख सकते हैं पूरा डिज़ॉल्व हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और अब हम इसे छान लेंगे। अब हम इसे एक छलनी से छान लेंगे। इसे हमें गरम-गरम ही लेना है और इसे लेने का एक तरीका होता है, वो भी मैं आपको बताऊँगी। अब इसमें हम आधा नींबू निचोड़ देंगे। अब इसे थोड़ा मिक्स करेंगे। बस, अब इसे हम रात में सोने के टाइम में ले पीकर फिर ज़मीन पे पाँव भी नहीं रखेंगे और तुरंत सो जाएँगे ढककर, तभी ये काम करेगा। इसे आप दिन भर में 2 बार ले सकते हैं अगर आपको सर्दी-खाँसी ज़्यादा है तो। इसमें लौंग सिर्फ़ 2-3 दिन लीजिएगा क्योंकि लौंग बहुत गरम होती है। अगर आपको ये लेमन टी पसंद आई हो और आपको फ़ायदा हो इससे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा। थैंक यू सो मच और आप इसे 6-7 दिन ले सकते हैं।